बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इफ़राहीम अब्बासी है। मैं रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से तल्लुक़ रखता हूँ। गुज़श्ता 3-4 हफ़्ते से मुझे L4, L5 और S1 में डिस्क ब्लज हो गया था और उसके लिए मुख्तलिफ़ हॉस्पिटल्स में मैंने चेक करवाया और डॉक्टर ने मुझे मशवरा दिया था कि आप इसका ऑपरेट करवा लें। तो मेरे एक भाई हैं, कहीं बाहर होते हैं मस्कत में, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप CPT में चले जाएं, तो वहाँ आपको इसकी बेहतर ट्रीटमेंट मिलेगी। तो मैं उसकी एडवाइस पे यहाँ आया हूँ। तो कल आया था और आज दूसरा दिन है मेरा। तो आज तकरीबन मैं अपने आप को 70% जो है वो बेहतर समझता हूँ। तो मैं जितने भी दोस्त अहबाब जो हैं वो जो ये स्पाइनल कार्ड का या जिसका डिस्क का कोई मसला हो या मोरे का मसला हो, मैं ये चाह रहा हूँ कि आपको ये पैगाम दूँ कि आप हॉस्पिटल में जाने से पहले, डॉक्टर में के पास जाने से पहले, ऑपरेशन से पहले एक दफ़ा CPT को आजमाइए। इंशाल्लाह आप बेहतर रिज़ल्ट पाएंगे। बहुत शुक्रिया।